अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, आज हम मौजूद हैं पार्क व्यू सिटी ओवरसीज़ ब्लॉक पे और आज हम आपको वाटर प्रूफिंग का तरीका बताएंगे और इसके हवाले से हम बात करेंगे। ये छोटा सा एक प्रोसेस होता है कंस्ट्रक्शन के काम के अंदर, लेकिन काफ़ी ज़्यादा लोग इस पे फोकस नहीं करते, जिसकी वजह से आपके घर में बाद में सीपेज का मसला जो है वो बहुत ज़्यादा आता है। तो ये आपको बताते चलें कि जब आपके घर की बुनियाद जो है वो कंप्लीट हो जाती है बेस, उसके बाद आप अपने प्लॉट पे बैक फिलिंग करते हैं। बैक फिलिंग के बाद जो ऊपर ये प्लंथ बीम है, इसके अंदर हम ये प्रोसेस करते हैं वाटर प्रूफिंग का। ये जो सामने आपको होता हुआ नज़र आ रहा है, ये बिचुमेनिया की ये एक लुक होती है, ठीक है, ये इसमें यूज़ होता है। और इसके साथ यहाँ पे जो आपको ये शीट नज़र आ रही है, पॉलीथीन शीट, ये यूज़ होती है। इस दोनों की मदद से आप जो हैं वाटर प्रूफिंग का काम करते हैं। ये देखने में आपको बहुत ही छोटा काम लगता है, लेकिन अगर आप ये नहीं करते तो फ्यूचर में इस आपके घर के अंदर जो सीपेज के प्रॉब्लम्स आएंगे, उसकी सबसे मेन वजह ये होगी। तो जो लोग पार्क व्यू सिटी ओवरसीज़ ब्लॉक में कंस्ट्रक्शन करवा रहे हैं, वो ज़रूर इस चीज़ पे नज़र रखें कि ये प्रोसेस जो वाटर प्रूफिंग का है, ये आपके प्लॉट पे हो रहा है या नहीं हो रहा। ये होना बहुत ज़रूरी है। ये जो पॉलीथीन शीट है, ये लुक करने के बाद प्लंथ बीम के ऊपर जब आप लुक कर लेते हैं, उसके बाद हम इस शीट की मदद से इसको ऊपर बिछा देते हैं। इससे जो है आपकी वॉल्स के अंदर जो सीपेज जाने का ख़र्चा है वो बिल्कुल 0% हो जाता है। व्यूवर्स, उम्मीद करते हैं आज का हमारा व्लॉग आपको पसंद आया होगा। कंस्ट्रक्शन अपडेट्स के साथ हमने आज आपको वाटर प्रूफिंग का प्रोसेस बताया है, जो कि बहुत अहम प्रोसेस है कंस्ट्रक्शन की फील्ड के अंदर। तो जब भी आपकी बेस तैयार हो जाए, ये प्रोसेस आप ज़रूर करें। इसके अलावा पार्क व्यू सिटी इस्लामाबाद में अगर आप कंस्ट्रक्शन सर्विसेज हासिल करना चाह रहे हो तो हमारे दिए गए नंबर पर कॉन्टैक्ट करें। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, ताकि वीकली अपडेट्स के साथ आपको हम मिल सकें। अल्लाह हाफिज़।